दोस्तों, एक बतख एक बेचारी बिल्ली का खाना लेके भाग जाती है। वह बेचारी बिल्ली अकेली पड़ी पड़ी भूखी प्यासी रोती रहती है। तब वहां पर एक घोड़ा आता है और वह बिल्ली की मदद करता है। वह अपने साथ उसे घर लेकर जाता है और वह उसके लिए गाजर लेकर आता है और वह खुशी खुशी रहते हैं। तभी एक दिन घोड़ा घास चरने जाता है। तभी उसका पैर तार में फंस जाता है और खून आ जाता है। फिर वह बिल्ली उसकी मदद करने आ जाती है। बिल्ली किसी एक सुरक्षा कर्मी को बुलाकर लेकर आती है और वह घोड़े को तार से निकलता है और सुरक्षित बच जाते हैं। तो दोस्तों, बिल्ली और घोड़े की कहानी आपको कैसी लगी? अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।